नमस्कार दोस्तों, आवाज़ जम्मू चैनल से मैं राजीव कुमार सिंह। आज मैं सिमुलतला में हूँ, तो जिनके पास हूँ बहुत ही खुशी की बात है कि आज मैं सिमुलतला में हूँ। क्यों हूँ तो सबसे पहले आप दर्शकों को अपना नाम बताइए। सुनील कुमार मेरा नाम हुआ, प्राचार्य सिमुलतला आवासीय विद्यालय। सर, आपके बच्चे मतलब पूरा ज़िला में चर्चा है सर कि आपके बच्चे पाँच बच्चे ज़िला टॉप किए। इस पर आप क्या कहना चाहेंगे? जिला टॉप किए हैं ये तो खुशी की बात है, लेकिन एक्सपेक्टेशन हम लोगों का तो ज़्यादा था। हमारे बच्चे एक्सपेक्ट कर रहे थे राज्य टॉपर होने का, कुछ अंकों से पीछे रह गए हैं। फिर भी सर ज़िला टॉप किए हैं तो इसका मतलब है कि ज़िला में सबसे अच्छा पढ़ाई आप देते हैं, ज़रूर ज़िला में सबसे बेहतर करते हैं। इस पर आप कैसे क्या करते हैं, कुछ बताइए दर्शकों को। पढ़ाई तो हम लोग जिला स्तर के हिसाब से यहाँ पर नहीं होती है। हम लोग तो राज्य स्तरीय विद्यालय है, राज्य में हम लोगों का मॉडल रहा है। कई वर्षों तक लगातार हमारे बच्चे स्टेट टॉप पर रहे हैं। सब कुछ मिल जाए जीवन में, सब कुछ मिल जाए ज़िंदगी में, तमन्ना किसकी करोगे? तो कहने मतलब है सर कि आप और आपके बच्चे चाह रहे थे कि स्टेट में मेरा नाम हो, तो क्या कहीं कुछ त्रुटियां रह गई सर? त्रुटियाँ सच ऐसे तो मैं कुछ दावे के साथ नहीं कर सकता हूँ, लेकिन हमारा विद्यालय इंग्लिश मीडियम का स्कूल है। यहाँ के बच्चे आंसर भी इंग्लिश में लिखते हैं और उनकी आंसर शीट्स जो होते हैं, उत्तर पुस्तिकाएँ, उनकी जांच इंग्लिश मीडियम के शिक्षक से कराई जाए तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि लैंग्वेज इज़ द मीन्स ऑफ एक्सप्रेशन। और जिनके अंग्रेजी जिस शिक्षक की नहीं होगी ठीक, तो फिर हमारे बच्चे क्या इंग्लिश मीडियम में लिखे हैं उसका मूल्यांकन वो सही ढंग से कैसे कर पाएंगे? ये एक यक्ष प्रश्न है, इसको समझने की आवश्यकता है। और विशेषकर सिमुलतला जैसे अंग्रेजी माध्यम विद्यालय के बच्चों की उत्तर पुस्तिकाओं को अंग्रेजी माध्यम के शिक्षकों से ही उसकी उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन कराया जाना चाहिए। ये हमको लगता है कि यहाँ पर शायद कुछ कमी रही होगी। कितने नंबर कमी के कारण आपके बच्चे राज्य टॉप नहीं कर पाए? हमारा एक बच्चा जिसका सबसे हाईएस्ट मार्क्स है, उसको 2 नंबर और होता तो स्टेट टॉपर हो जाता, बराबर हो जाता। तो अंत में पूरे ज़िलेवासी, राज्यवासी, देशवासियों को क्या संदेश देना चाहेंगे? आपके बच्चे बहुत बेहतर किए, ज़िला टॉप किए, चलिए खुशी की बात है। इस खुशी को किस प्रकार आप जाहिर करते हैं? निश्चित तौर से खुशी की बात है। हम लोगों को खुशी और अपनी प्रकाष्ठा पर तब होगी जब हमारे बच्चे फिर से स्टेट टॉपर होंगे, और हम लोग विश्वास करते हैं कि अगली बार हम यहाँ के बच्चे ज़रूर स्टेट टॉपर होंगे। बीच में कुछ शिक्षकों की कमी रही थी, लेकिन वो कमी अब दूर कर ली गई है, और निश्चित तौर से आने वाले दिनों में यहाँ के बच्चे स्टेट टॉपर होंगे। सर, यहाँ आने के बाद मतलब कि जैसे कि लोग कहते हैं कि बिहार के स्कूल या बहुत कुछ बोलते हैं, लेकिन यहाँ आने के बाद मतलब कि लगा कि अलग ही दुनिया में चले आए हैं। तो इस स्कूल में सर एडमिशन मतलब कैसे बच्चों का दाखिला होता है? एक लाइन बोल दें, क्योंकि जो भी वीडियो देखेंगे मन में उनका विचार आएगा, तो कुछ बताइए सर। यहाँ दाखिला 2 स्टेजेस एंट्रेंस टेस्ट है, जो कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति कंडक्ट करती है। पीटी होता है और उसके बाद फिर मेंस होता है। पीटी मेंस में सफल होने के उपरांत फिर उनका मेडिकल टेस्ट होता है, और मेडिकल टेस्ट के उपरांत जो चयनित होकर के अंतिम रूप से बच्चे आते हैं उनका यहाँ पर नामांकन होता है। और जिस प्रकार की ज़िला में खुशी है, तो खुशी को व्यक्त करने के लिए मैं हर जगह जा रहा हूँ। आप लोग वीडियो बने रहिए, इसी तरह प्यार देते रहिए। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।